गुड मॉर्निंग गाइस। तो मुझे हो गया ज़ुकाम। सुबह सुबह उठ के मैंने गर्म नींबू पानी पिया, उसके बाद मैं साइकिल चलाने गई। मेरी हालत बहुत ख़राब थी, हो ही नहीं पाया मुझसे ज़्यादा साइकिलिंग। वापस घर ही आ गई थी मैं। देन उसके बाद घर आके खाना खुना खाया मैंने। मम्मी है, मेरी मम्मी है, तो ये मैंने खाने में खाया। देन उसके बाद मैं नहाई क्योंकि काम पे भी जाना था, तो कैसे न कैसे करके मैं काम पे चली गई और पूरा दिन मैं बस ऐसे ही नाक साफ़ करती रही अपना। उसके बाद शाम में मैं अपने दोस्त को मिलने गई क्योंकि उसने अपनी नई गाड़ी ली थी पहली। देन उसके बाद मैं घर आ गई।